के बादशाह, मशहूर बादशाह राजन डीजे कटहरी बाजार वाले का बेटा, आसिफ तो मेरा सारा जहान है। मैं हूँ डीजे राजन और कटहरी बाजार मेरा मकान है। मैं हूँ पूरे उत्तर प्रदेश की आन बान शान, और तो साला कबाड़ी की असली दुकान है। हम हैं कंपटीशन किंग डीजे राजन कटहरी बाजार वाले। नस्ल का कुत्ता तू है तू।